pleasure and privilege to introduce you all to our very special guest today. Dr. Bhavesh has steered through a challenging life and dignity, but defying all odds to let his work speak for himself. Dr. Bhavesh had little vision while growing up, and because of a deteriorating condition, he lost his vision completely at the age of 23. He was devastated, to say the least. How do you pick yourself up from a situation like this? He took inspiration from his mother's words. So what if the world can't see you? Do something so the world will see you. He chose to focus on his inner strength and resilience to overcome not only his personal challenge, but to uplift others like himself. Today, the world is really taking notice of him. Dr. Bhatia is the founder of a million-dollar company, Sunrise Candles, based out of Mahabaleshwar in Pune. He also runs an academy for visually impaired people where accommodation, food, training and skill development is for free for visually impaired people. His achievements do not stop there. He has won 114 Paralympic medals, javelin, discus. He is an honorary doctorate from the Rani Chennamma University in Belgavi, Karnataka. And he has also been conferred with the prestigious President's National Medal for his contribution to the Society of Visually Impaired People. I want you to notice how paradoxical it is. On the one end, he is struggling here with finding to go over his disability, and at the other end, he chooses the candle industry, something that extinguishes darkness. What is strikingly different about Dr. Bhatia is how his work did not stop at overcoming just his personal change, but determination and grit to illuminate the path for others like himself. He has constantly pushed his limits not to allow his adversity to define him or come between his dreams. In fact, he is the wind beneath the wings of many people and giving them a chance to dream too. Today, his dreams continue to be passioned by his inner strength as he goes on to achieve newer heights. I'm sure I've picked enough of your curiosity to know more, and I've just told you what's the tip of the iceberg. Let's hear his inspirational story from the man himself, Dr. Bhavesh Bhatia. Hello friends. Welcome to Ahmedabad. इतने प्यारे स्पीकर्स की बातें सुनकर और आप सबकी उपस्थिति में जो जबरदस्त ऊर्जा, जो जबरदस्त एनर्जी इस पूरे माहौल में मैं महसूस कर रहा हूं, उसके लिए शुरुआत में ये जरूर कहना चाहूंगा कि कोरोना के इस अंधेरे में भी आशा की दीपावली कायम रहे, इस बड़े से शहर में उम्मीद की गली कायम रहे और परछाइयां कहने लगी कि यही तो समय की रीत है, बीमारी चाहे जो भी हो, जिंदा दिली कायम रहे, जिंदा दिली कायम रहे। मैं मेरे परम मित्र डॉक्टर अनिल जी का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने आप सबके साथ मुझे जोड़ा। इसके साथ ही सिमरन मैम, आपकी मेहमान नवाजी को तो हम जिंदगी भर नहीं भूल सकते। इसके साथ साथ श्रुति बहन, सरस्वती बहन, अदिति बहन, हर्ष बहन और पुणा से आए हुए डॉक्टर वैशाली जी, आप सब खरे अर्थ में वुमन एंटरप्रेन्योरशिप की मिसाल है, आपको सैल्यूट करता हूँ। मार्क ट्विन कहते हैं इंसान दो बार पैदा होता है, एक बार तब जब उसका बायोलॉजिकल जन्म होता है और दूसरा जब उसको अपना विजन मिल जाता है। और खरे अर्थ में इस सभागृह में आप सब लीडर, आप सब विजनरी है, इसीलिए सीईओ क्लब है। दोस्तों, आप सबको सैल्यूट करता हूँ और इसी विजन पे ये जरूर कहना चाहूंगा कि मंजिलों को कभी यह ना बताओ, मंजिलों को कभी यह न बताओ कि तुम्हारी तकलीफें कहाँ है, लेकिन तकलीफों को यह जरूर बताओ कि तुम्हारी मंजिलें कहाँ है। दोस्तों, हमारा ध्यान सिर्फ और सिर्फ हमारी मंजिल को होना चाहिए। और मेरे जीवन में भी जब जब तकलीफें आई, जब जब हर्डल्स आए, जब जब स्पीड ब्रेकर्स आए, माँ जो मेरी सबसे बेस्ट फ्रेंड थी, मेरे सर पर हाथ फेर के उसने एक ही बात कहा कि भावेश तू दुनिया को नहीं देख सकता, इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ तकिए में मुंह डाल कर रो, अरे घर से बाहर निकल और कुछ ऐसा करने की कोशिश कर, कुछ हटके करने की कोशिश कर कि जिस दुनिया को तू नहीं देख सकता, एटलीस्ट वो दुनिया तेरी तरफ देखने की शुरुआत करे। और अब बात चली है तो कुछ रिसर्च वाले की बात बता दूं कि जब माँ सर पर हाथ फेरती है ना, बाल यूं बड़े बड़े हो जाते हैं, लेकिन इसके विपरीत जब बीबी सर पर हाथ फेरती है, आप देख रहे मेरी हालत क्या है। अगले सेशन में मैं गर्लफ्रेंड वाली भी रिसर्च लेके आऊंगा आपको।
माँ के आशीर्वाद थे कि 16 साल की उम्र में महाराष्ट्र से नेपाल काठमांडू और वापस महाराष्ट्र हमने 6000 किलोमीटर की साइकिल टूर की विद माय वन साइकिल फ्रेंड। उसको एक ही पैर था, हमने टेंडम साइकिल बनाई, उसका काम था हैंडल संभाला, मैं पेडलिंग करता, और इस तरह से लिम्का बुक के लिए 45 दिनों में हमने साइकिल टूर पूरी की। अगले बार उसको भी बात करेंगे दोस्तों। लेकिन एमए इकोनॉमिक्स और एमए साइकोलॉजी की फर्स्ट क्लास की दो दो डिग्रियां होते हुए मां नहीं थी, क्योंकि उन्हीं दिनों मां का फोर्थ स्टेज पे निधन हो चुका था। दोस्तों रिश्तेदारों ने तो पहले ही अपने दरवाजे बंद कर रखे थे, लाखों रुपए का कर्जा था, इकलौती संतान, डैडी को संभालना था, क्योंकि इन परेशानियों के चलते डैडी जिंदगी भर के लिए स्किज़ोफ्रेनिया के मरीज हो चुके थे। माँ के कही हुए आशीर्वाद, कही हुई बातें बार बार दिमाग में चलती थी कि कुछ अलग करने की कोशिश कर, और बचपन से ये जो क्रिएटिविटी की चाह और 14-15 साल की उम्र में कुछ फैंसी कैंडल हाथ लगी थी, मुझे लगा यही मेरे लिए सबसे ठीक है। और एक ब्लाइंड ऑर्गेनाइजेशन में मैंने प्लेन कैंडल की ट्रेनिंग ली, मसाज की ट्रेनिंग ली, और महाबलेश्वर में एक छोटे से कमरे में, झोपड़ी नुमा कमरे में सनराइज कैंडल की नींव डाली, महाबलेश्वर के मार्केट में उसको बेचने की कोशिश करता, क्योंकि चीजें बेचे नहीं, काम आगे कैसे बढ़े, 50 रुपये भाड़ा भी देना होता था। लेकिन उस हैंड कार में नीलेश भाई, मैंने एक ही बात कही, एक ही बात अच्छी करी कि जो भी सामने ग्राहक आए, जो भी सामने कस्टमर आए, उनको दिल से जोड़ने की कोशिश की, क्योंकि मेरे एमए इकोनॉमिक्स के हर प्रोफेसर ने मुझे एक ही सलाह दी थी कि देखो भावेश, तुम्हें कच्ची गुजराती परिवार से आते हो और आगे चलकर बिजनेस करना चाहो तो सिर्फ हमारी एक बात ध्यान रखो, सिर्फ और सिर्फ अपना दिमाग लगाओ और कोई बात सोचने की जरूरत नहीं है। आज सालों बीत गए उन कॉलेज छोड़े, लेकिन आज तक मैं अपने प्रोफेसरों को समझ नहीं पाया। मैं समझता हूँ बिजनेस तो क्या, किसी भी क्षेत्र में अगर सफल होना है तो दिमाग से ज्यादा उसमें अपना दिल लगाना बहुत जरूरी है, क्योंकि दिमाग प्रकृति ने भले सबसे ऊपर की मंजिल पे दे दिया, लेकिन कई बार संजोग बस वो पैर से नीचे की बातें सोचने के लिए मजबूर हो जाता है। लेकिन मैं दावे के साथ कहता हूँ, मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि दिल भले यहाँ लेफ्ट में हो, वो सोचता हर बार राइट बातें हैं। दोस्तों इसके हर कस्टमर को मैंने दिल से जोड़ा, और इन कस्टमर को दिल से जोड़ने का नतीजा ये था कि नीता मेरी धर्मपत्नी उन दिनों मुंबई से एज ए टूरिस्ट आई थी, मुझे अकेला देखकर उसने 18 दिन मुझे उस फुटपाथ पे हेल्प की, 8-8 पेट्रोल पंप की इकलौती वारिस और मेरी खूबसूरती की चलते 19वें दिन उसके तरफ से शादी का प्रस्ताव आया। हमने तो आपस में सुलह कर ली, लेकिन इंग्लिश बड़े नाराज थे, उन्होंने सब रख दिया, अभी सगाई एक साल के बाद शादी, उनको लगता था इस एक साल में लड़की के सर से समाज सेवा का भूत उतर जाएगा, वो अपनी जगह पे, मैं अपनी जगह पे। लेकिन नीता ने ठान लिया शादी करूंगी तो इसी से करूंगी। उसने उस प्रस्ताव के साथ मुझे यही कहा था कि भावेश, मैंने सिर्फ बचपन से पैसा देखा, अक्सर लड़कियों के ब्याह बड़े घर में कर दिए जाते हैं, बड़ा घर मतलब ज्यादा पैसा, मुझे जिंदगी में पैसों के सिवा कोई बात ही समझ में नहीं आई। लेकिन यहाँ 18 दिन काम करके अब खरे अर्थों में मुझे जिंदगी का विजन मिल चुका है। तेरे पास आर्ट है लेकिन तुझे एक साथी सपोर्ट की जरूरत है, हम दोनों एक होते हैं, और ऐसे हजारों लाखों हमारे ब्लाइंड मित्र हैं जिनके लिए काम करना बहुत जरूरी है। और बस हमने कुछ फुटपाथ पे सिलेक्ट कर ली थी, लेकिन इन लोग को कौन सुन रहा है, हर हफ्ते मुंबई में उससे मिलने जाता कि कहीं अपने विचार न बदल दे। अब किशोर भाई हर हफ्ते पैसे कहाँ से निकालूं, तो आजू बाजू के स्ट्रीट वर्कर ही थे, उनसे उधार के पैसे लेके बॉम्बे जाना, उन्हें उधार के पैसों में बॉम्बे जाना, उस स्टेट ट्रांसपोर्ट की बस में, ज्यादातर शायरियां मैंने उन्हीं दिनों लिखी एसटी की बस में, और बॉम्बे पहुंचते पहुंचते मेरे दिल की हर धड़कन अली जी यही बात कहती थी कि सांसों में वो मेरे समाया भी बहुत लगता है, सांसों में वो मेरे समाया भी बहुत लगता है, वो शख्स मुझे पराया भी बहुत लगता है, तमन्ना तो यह है कि रोज उससे मिलने जाऊं, लेकिन क्या करूं, आने जाने में किराया भी बहुत लगता है। यहाँ जितने बैचलर बैठे हैं सब रट्टा लगा लो, मेरी लाइनें आपको आने वाले दिनों में बहुत काम आने वाली है। आज 25 साल हो गए दोस्तों शादी को, लेकिन आज भी मैं नीता जी के लिए जरूर कह सकता हूँ कि वो इतनी हंसी है, वो इतनी हंसी है कि मेरी खुशी का क्या जवाब दूं, खूबसूरती के पन्नों से उसको क्या खिताब दूं, कोई फूल होता तो जरूर माली से मंगवा लेता, जो खुद एक गुलाब है उसको क्या गुलाब दूं, उसको क्या हमें भी पता नहीं चला। अब इतने सारे लोग थे, चीजें
कैंडल्स की थप्पियां लग जाती हैं, लेकिन बेचने के लिए छोटी सी हेल्प कार्ड कैसे काम आगे बढ़े लगा, ये समाज सेवा ज्यादा दिन नहीं चलेगी। उन दिनों बड़े बुजुर्गों की बात बार बार दिमाग में चलती थी, जो गरीब परिवार या मध्यम वर्गीय परिवार से आते हैं उनको तो अक्सर ये सुनना पड़ता है कि अपनी मर्यादा में रहो, जितनी चद्दर है उतनी पैर पसारना सीखो। मुझे लगा शायद वे ठीक ही कहते थे, दिमाग में तो उनकी बातें चल रही थी, लेकिन दिल की गहराई से एक और बात आ रही थी कि ये क्या बात होगी, जितनी चद्दर है उतनी पैर पसारना सीखो। अरे उस निर्जीव चद्दर के लिए हम अपने सजीव पैर को क्यों तकलीफ दें, हमारे पैर जितने लंबे हैं उतनी बड़ी चद्दर बनाने की हम कोशिश क्यों नहीं कर सकते। और इन विचारों ने एक जबरदस्त ऊर्जा भर दी। उन्हीं दिनों मैंने रेडियो पे कलाम साहब की बड़ी खूबसूरत लाइन सुनी थी कि इंतजार करने वालों के हाथ में उतना ही आता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ दिया करते हैं। इस लाइन से प्रेरणा लेकर बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर, बड़ी बड़ी इमारतें की राह न देखते हुए क्लीन एक माइक्रो प्रोजेक्ट पे काम करते, जहां टेबल मिली हमने शोरूम खड़ा कर दिया, जहां कमरा मिला हमारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट शुरू हो गई। नेताजी चाहते थे कि कंपनी में कोई मालिक नौकर न हो, हमने डिजाइन इस तरह से किया, जितना मैन्युफैक्चरिंग का काम था सब नंग पे डाल दिया गया, मार्केट पूरा डिडक्शन पे। हमारे और कस्टमर के बीच में एक जो मिडलमैन था, हमारा एक ब्लाइंड इंडिविजुअल एक ग्रुप था जो हमारे लिए मार्केटिंग का काम करता था। और इसका नतीजा ये हुआ कि जो कभी एक डिजाइन से शुरुआत की थी, आज सनराइज के अंदर 10,700 से ज्यादा डिजाइन प्रोड्यूस करती है। जिस तरह से सीओ को आप पहले नंबर पे हैं, आप गूगल पे सिर्फ कैंडल और ब्लाइंड या कैंडल या विजुअल इंपैक्ट डाल दें, पूरे वर्ल्ड में सनराइज कैंडल का प्रोफाइल सबसे पहले नंबर पे आ जाता है। दोस्तों, जो 20 किलो से शुरुआत हुई थी, गए साल हमको 2,500 टन से ज्यादा कच्चा माल कम पड़ गया। 14 राज्यों में 71 वैन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चलती है, 4,500 हमारे रिटेल आउटलेट है, जहां भीड़ है, जहां फुटफॉल है, जहां टूरिज्म है, वहां वहां हमारे रिटेल काउंटर, बेचने वाले भी सभी हमारे ब्लाइंड मित्र एक 10,000 से लेकर 50,000-60 रुपया महीने की इनकम पाने लग गए। जो कभी संजय गांधी निराधार योजना के 1,000 रुपये में पूरी जिंदगी बिताने के लिए तैयार थे, आज बड़ी अच्छी जिंदगी बसर कर रहे हैं। और हम ईश्वर खुदा को थैंक यू क्यों न कहें कि उन्होंने 2 के बदले ये 10-10 आंखें बच दी। ठीक है ना, नहीं दिखता नहीं दिखता, लेकिन आज हमारी बनाई हुई कैंडल्स पूरे जहां को रोशन कर रही है, उससे ज्यादा खुशी की बात तो क्या हो सकती है। पूरा यूरोप, मिडल ईस्ट, अफ्रीकन कंट्रीज में हमारे प्रोडक्ट एक्सपोर्ट होते हैं। दोस्तों, हम कोई सिंपैथी पे नहीं, हमने क्वालिटी पे काम करना शुरू किया, लेकिन अपॉर्चुनिटी संधि तक कभी आके अनिल जी हमारा दरवाजा नहीं खटखटाती, हमें खुद हमारी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करनी पड़ती है। और ऐसा ही वाकया हुआ जब रिलायंस इंडस्ट्रीज के तरफ से हमें एक नेशनल अवार्ड घोषित हुआ। 2008 में धीरूभाई अंबानी इंटरनेशनल स्कूल BKC मुंबई में यह अवार्ड दिया गया। अंबानी कपल तो गए, लेकिन उनके वाइस प्रेसिडेंट सर ने मेरे हाथ में कवर देते हुए कहा कि MD साहब चाहते थे कवर तुम्हारे पास पहुंचे। मैंने कहा क्या इसमें, उन्होंने कहा इसमें 51 लाख का चेक है और पैसे चाहिए तो मांग लेना, रिलायंस आपके काम से बहुत खुश है। पता नहीं माँ के संस्कार काम आ गए, मैंने जट से वो कवर उनके हाथ में देते हुए कहा नहीं सर, मुझे पैसों की नहीं, मुझे काम की जरूरत है। और ये बात उनको इतनी अच्छी लगी कि 2008 से तिल टुडे रिलायंस इंडस्ट्रीज की हर दिवाली गिफ्ट हम लोग बनाते हैं। दोस्तों, अब यहाँ तो एक से बढ़कर एक एंटरप्रेनर बैठे हैं, एक से बढ़कर एक यहाँ पे बिजनेसमैन बैठे हैं। मुझे बताओ इससे बड़ी एंटरप्रेनरशिप की बात क्या हो सकती है कि कभी 51 लाख का चेक लौटा कर, या यूं कहें वो हमने 51 लाख का चेक रिलायंस में इन्वेस्ट किया और 2008 से टिल टुडे सिर्फ एक कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री हमारे ब्लाइंड ग्रुप को 115 करोड़ से ज्यादा का काम दे चुकी है। पैसा लौटाने से, पैसा काम मिलने से ये फायदा नहीं रहा। जब 2018 में माननीय प्रधानमंत्री जी ने मेरी बायोग्राफी पब्लिश की, रुक जाना नहीं, उसकी प्रस्तावना प्रिफ्रेंस भी नीता अंबानी जी ने लिखी। 2019 में आकाश अंबानी जी की शादी हुई, तो 25,000 VVIP लोगों में मुझे और मेरी धर्मपत्नी नीता को बताया। अब एक बात और बता दूं कि जो भी हस्बैंड जिनकी धर्मपत्नियां नीता नाम से है, वो हस्बैंड बड़े एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हो। रिलायंस का परचेस ऑर्डर आया तो काफी कंपनी ने हमके भरोसा करना शुरू किया। 2014 में हमने किंगफिशर के लिए बियर मग बनाए थे। अब टेम्पटेशन लाने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये मोम सा बना हुआ है और चिल्ड भी नहीं है, कॉम्बिनेशन में जेल एंड हार्डवेयर। लेकिन नीलेश जी, हम रोज सुबह उठकर ईश्वर खुदा का थैंक यू कहते हैं कि माल्या जी भागे उसके पहले हमारा पेमेंट देखेगा, लेकिन मैं आपके साथ बियर में चक्कर लगाता होता वसूली के लिए। ऐसे बहुत सारी कंपनियों के फार्मास्यूटिकल, सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स, बिल्डर कंपनी, ट्रेडमार्क, होटल, रेकी, मेडिटेशन, शादी ब्याह, गिफ्ट, रिटर्न गिफ्ट, हर जगह पे हमने हमारे प्रोडक्ट भेजने शुरू किए। इससे हजारों हाथों को रोजगार जनरेट, आज 2,500 से ज्यादा मेरे ब्लाइंड मित्र मेरे साथ काम करते हैं, जो घर इनको संभालने के लिए तैयार होंगे, काम करके पैसा भेजकर ये अपने घर संभालने लग गए।
गए दोस्तों, ये सबसे खुशी की बात है। 14, 16, 19 तीन बार नेशनल अवार्ड दिए गए। 16 का जो नेशनल अवार्ड था बड़ा अनोखा था, 58,000 नॉमिनेशन में से सनराइज कैंडल को एम्प्लॉयर ऑफ द ईयर के लिए चुना गया। लेकिन उस छोटी सी हैंडकार से यहाँ तक का जो सफर है ना, मैं समझता हूँ उसमें एक ही शब्द काम आया, वो था हार्डवर्क। हार्डवर्क और सिर्फ हार्डवर्क। मैं सभी से कहता हूँ कि एक सही एंगल पे, सही दिशा पे या सही डिग्री पे अगर हार्डवर्क किया जाए तो सही डिग्री के हार्डवर्क के सामने हार्वर्ड की कई कई डिग्रियां फीकी पड़ सकती है। और इस हार्डवर्क के लिए इतना जरूर कहना चाहूंगा कि समा भी हवा में रोशन हो सकती है, समा भी हवा में रोशन हो सकती है, कश्ती तूफानों से निकल साहिल से जुड़ सकती है। आज जो छोटी टहनी है कल लंबी पतवार बन सकती है, आपकी छोटी चिंगारी आपकी ऊंची दीवार बन सकती है, मिट्टी जो रौंदी गई पैरों तले वह कल ऊंची मीनार बन सकती है। बस तू एक बार मेहनत कर ले मेरे दोस्त, तेरी भी किस्मत बदल सकती है, तेरी भी किस्मत बदल सकती है। दोस्तों मेहनत का कोई अर्थ नहीं। आज यूथ लिफ्ट में बैठ के बटन दबा के कहता है कि रातों रात में टॉप फ्लोर पे पहुंच जाऊं, लेकिन ये कदम कदम स्टेप स्टेप करके आगे बढ़ने का जो खुशी है ना दोस्तों, बहुत बड़ी है, बहुत जबरदस्त है। मैं खास तौर पे आज डॉक्टर अलीम जी का बड़ा धन्यवाद करता हूँ। उन्होंने यहाँ पे मुझे निमंत्रित तो किया, तो महीने भर पहले डॉक्टर अलीम जी का मुझे फोन आया था, ऐसे साहब मैंने भी हाँ की और बस बात बन गई। लेकिन 2 घंटे के बाद वापस अनिल जी का फोन आया। अब ये जागरूकता देखिए भावेश जी, मुझे पता चला है कि महाबलेश्वर में एक ब्लाइंड लोगों का हॉस्टल आप नया तैयार कर रहे हो, जो रेलवे स्टेशन बस स्टैंड में सो के अपने दिन बिता रहे हैं, ऐसे ब्लाइंड मित्रों के लिए आप घर बना रहे हो। तो बस अभी का जितना प्रोजेक्ट बच गया भावेश जी वो मुझे दे दो, ये प्रोजेक्ट अब मेरा है। और मैं कुछ कहूँ उसके पहले अनिल जी ने पूरा सब सेक्शन किया। ये जागरूकता है दोस्तों, मैं अनिल जी का खास धन्यवाद कहता हूँ। और मुझे खुशी है कहते हुए कि सीओ क्लब सिर्फ दिमाग से नहीं सोचता, सीओ क्लब भी दिल से सोचने वालों में से है। आज मुझे यहाँ बुलाया, ये सिर्फ किसी एक भावेश का या किसी एक ब्लाइंड या दिव्यांग का ये मान सम्मान नहीं है, ये लाखों करोड़ों दिव्यांग मित्रों का मान सम्मान है जो देश के कोने कोने में रहते हैं। उन सब के तरफ से आप सबका बड़ा धन्यवाद करता हूँ। लेकिन एक बात मैं जरूर कहना चाहता हूँ कि जिस तरह से आप सब इस एक जगह पे मिले हैं ना, ये आपस में मिलना बहुत जरूरी है, क्योंकि मिलने से ही रास्ते निकलते हैं। दुनिया में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है जिसको सॉल्यूशन नहीं है। हम है कि प्रॉब्लम पे ज्यादा फोकस करते हैं, बल्कि सॉल्यूशन पे, बस हम सॉल्यूशन पे फोकस करें रास्ते बिल्कुल निकलते हैं। और जिस तरह से आप सब मिले हैं, एक बस एक इनविटेशन पे सब लोग आप यहाँ पे आए हैं, देश के कोने कोने से, दुनिया के कोने कोने से, इस मिलने मिलाने पे ये 2 लाइन में जरूर कहना चाहूंगा कि आके ही मिलते हैं हम, आके ही मिलते हैं हम, ताकि बहारें आ जाए इससे पहले कि ताल्लुक में दरारें आ जाए। आके ही मिलते हैं हम, ताकि बहारें आ जाए इससे पहले कि ताल्लुक में दरारें आ जाए। और ये जो खुददारी का पहला सा अंगोछा है मेरा, बेच दूं इसको तो कई तारे आ जाए। दुश्मनी हो तो ऐसी हो कि कोई एक रहे, लेकिन ताल्लुक हो ऐसा कि पुकारे आ जाए। जिंदगी दी है तो बस इतनी मोहलत दे दे कि दोस्तों का कर्ज उतारे फिर आ जाए। और मुमकिन है नींद कहीं हम लेते हो ठहर जाना, अगर रस्ते में कोई मजारे आ जाए, आके मिलते हम ताकि बहारे आ जाए। उस 1988 की साइकिल टूर के बाद जिंदगी से करीब करीब स्पोर्ट्स निकल चुकी थी, लेकिन 26-27 की उम्र में मैंने वापस खेलना शुरू किया। शॉर्ट फुट डिस्कस जावलियन मेरे बचपन से पसंदीदा खेल थे। डिस्ट्रिक्ट स्टेट होते हुए मैं नेशनल पहुंचा, इंटरनेशनल पहुंचा। 2002 में एक ऐसा बेंगलोर में नेशनल हुआ कि उससे टिल टुडे मैं नेशनल का रिकॉर्ड लिखी हूँ। अब तक 117 पैरा ओलंपिक के मेडल्स हैं दोस्तों। महाबलेश्वर में 3 लोकल दिए गए हैं सिर्फ मेडल्स रखने के लिए दोस्तों। लेकिन इसके पीछे भी नीता का बहुत बड़ा सपोर्ट है, स्ट्रिक्टली वेजिटेरियन हो। वो कहती आप जिम तक नहीं जा सकते, जिम तो आप तक आ सकती है, उसने घर पे एक जिम लगवा दी। अब परिस्थिति यह है कि रोज सुबह 4 से 8 जिम में जाना पड़ता है, उसके बिना दोस्तों नाश्ता ही नहीं मिलता। अब बट नेचुरल आज रात को 11 बजे की फ्लाइट पकड़ूंगा, 3-4 बजे मैं सुबह पहुंचूंगा, नहीं जा पाऊंगा। फिर बड़ी मिन्नतें करो तो आधा सा पराठा दे दिया जाता है, और जिम में चेहरा नीचे करके गुनेगार की तरह चुपचाप खा लेना, और उन्हें जमाने का कोई गीत भी गा लेता हूँ कि अजीब नाश्ता है, कहाँ शुरू कहाँ खत्म। लेकिन ये सब मेडल्स नेताजी को समर्पित है।
परेशानी तो मेरे स्पेन के कोच ने बढ़ा दी जो साई के तरफ से मुझे दिया गया था। इतना सब करते हुए आज 51 की उम्र में 500 पुशअप्स मारता हूँ, फिर भी वो स्पेन का कुछ बोझ मेल करके नीता से कहता है कि सब ठीक चल रहा है, लेकिन हफ्ते में भावेश ने 3-4 दिन 6-7 किलोमीटर तो दौड़ना ही दौड़ना चाहिए स्टेमिना के लिए। अब उसको क्या पता यह हालत खराब हो जाती है, लेकिन अब कोच कह रहा है तो करना पड़ेगा क्योंकि साई को रिपोर्ट्स भी भेजनी होती है। नीता अपनी कार में बिठा के मुझे पोलो ग्राउंड लेके जाने लगे। मुझे लगा किसी को बुलाकर आया हो, उसके साथ हाथ में हाथ बांधकर बांधूंगा, लेकिन उसके विपरीत उसने अपनी डिक्की खोली कार की, उसमें से 15 फुट की नायलॉन की रस्सी, उसी दिन एक कैरियर भी लगाया था, एक छोर कैरियर को दूसरा छोर मेरे हाथ में। उसने कहा मैं गाड़ी चलाऊंगी, तुम रस्सी पकड़ के भागो। मैं भी बड़ा गदगद, क्या दिमाग पाया मेरी धर्मपत्नी ने, लेकिन वो यहाँ नहीं है, इसलिए इसका मौके का फायदा लेकर दुख भरी दास्ता बता दूं। ये खुशी सिर्फ 7 दिन टिकी, 8वें दिन से समझ में आ गया हर्षबेन के सब बड़ी गड़बड़ है, और उस दिन से आज तक मुझे नीता से बहुत दबके रहना पड़ता है, हर्षबेन को रहना पड़ता है, लेकिन मुझे सबसे ज्यादा रहना पड़ता है, क्योंकि आज गलती से ऊंची आवाज में बोल दूं उसके सामने तो दूसरे दिन गाड़ी की स्पीड बढ़ जाती है और लेकिन ये सब मेडल्स उसको समर्पित है। उसको कहता हूँ नीता, हस्बैंड वाइफ के संबंध 7 जन्मों के होते हैं, लेकिन तुझे इतराज न हो तो 7 के साथ 1 जीरो और लगा देना। दोस्तों आज ये दोनों मिलकर 9,500 लोगों का परिवार इकट्ठा हो चुका है, इससे ज्यादा खुशी की बात और क्या हो सकती है दोस्तों। लेकिन आप सब भी जिस तरह से जुड़ रहे हो, जिस तरह से सीओ क्लब आगे बढ़ रहा है, अनिल जी हरी सर, मैं मेरी बंद आंखें ये ख्वाब देख रही है कि आने वाले दिनों में या तो आपको एक होटल से काम ही नहीं चलेगा, आपको उस शहर की सभी होटलें बुक करनी पड़ेगी आपके इस फंक्शन को पूरा करने के लिए, या फिर आपको कोई स्टेडियम का सहारा लेना पड़ेगा, तब जाके आप सीओ क्लब का ये फंक्शन पूरा कर पाएंगे। आप सबको मैं बहुत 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 शुभकामनाएं देता हूँ, और आपने मेरी हिंदी को समझा, मेरी हिंदी को आपने सहन किया, उसके लिए मैं बड़ा धन्यवाद करता हूँ। थैंक यू सो मच, बहुत ही अच्छा बोले। और जब आप अपनी वाइफ के बारे में बोले वो सबसे अच्छा बोले, क्योंकि पिछले सेशन में सारे क्वेश्चन की बात हुई थी पर सीता के क्वेश्चन की बात नहीं हुई थी, तो उसका आंसर हमें अब मिल गया। तो मेरा क्वेश्चन पहले ये है भाभी जी कि आपने इतनी सारी पंक्तियाँ और बिल्कुल मेमोरी से आपने बोल दी, ये आपकी अपनी लिखी हुई है? एक फैक्ट्री में मजदूर के तौर पर काम करते थे, बुधवार को पावर कट के कारण घर पे आते, उनके पास एक सेकंड हैंड टेप रिकॉर्डर था और वो गजल उनका बड़ा शौक, और बेगम अख्तर गाते होते उसमें कि हम तो समझे थे कि बरसात में बरसेगी शराब, और आई बरसात ने और बरसात ने दम तोड़ दिया, मन तोड़ दिया। और वो छोटा सा 6-8 साल का 10 साल का भावेश उनसे पूछता कि बरसात में शराब क्यों कैसे बरस सकती है, और वो मुझे समझाते कि शायर क्या कहना चाहता है, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता। और बात ऐसी होगी कि कॉलेज पहुँचते तो शायरियों में करने लग गया था। ये वापस में नीता की ओर जाना चाहूंगा कि गनीमत है नीता का कि वो जिंदगी में गजल के रूप में आ गई, तो शायरियां कहीं पीछे छूट गई। एक्सेलेंट, थैंक यू। तो एक हम जब आपस में बात कर रहे थे और सोच रहे थे कि क्या हम जानना चाहते हैं, तो एक हम जानना चाहते थे कि जब आप अपने कैंडल मेकिंग बिजनेस में मशहूर नहीं होते तो आप व्हाट डू यू डू, आप क्या करते हैं, किस सोच में रहते हैं? कैंडल सिर्फ मेरा बिजनेस नहीं, मेरी हॉबी है, मेरा फैशन है। मैं 24 घंटे 365 दिन में कैंडल के साथ लगा रहता हूँ, रोज कुछ नया, रोज कुछ हटके, क्योंकि अब हम कैंडल्स नहीं बेचते, अब हम सिर्फ आइडियाज़ बेचते हैं, तो रोज कुछ ना कुछ नया लगा रहता है कॉर्पोरेट्स के। अभी से हम दिवाली क्रिसमस की तैयारी में लग चुके हैं, लेकिन इसके साथ साथ बहुत कुछ होता है, क्योंकि बचपन से माँ परिस्थिति ऐसी थी कि वो अपने लिए साड़ी नहीं खरीदती, लेकिन मेरे लिए किताबें जरूर करती, कहीं से सेकंड हैंड बुक्स लेके आती, पढ़कर बताती, तो किताबों का शौक बचपन से रहा। एक 5th स्टैंडर्ड के वेकेशन में मेरे पास इतनी सारी किताबें थी कि मैंने खुद की अपनी लाइब्रेरी खोली थी, और किताबें खरीदने के लिए 10-20 पैसे मिलते भाड़े पे, उसमें से नई किताबें लाती। तो आज भी रोज 300 से 350 पेज मैं रोज पढ़ता हूँ, ऑडिबल हो, स्टोरी टेल हो, या हमारी मुंबई में टॉकिंग बुक लाइब्रेरी जहाँ 5 लाख से ज़्यादा ऑडियो बुक्स अवेलेबल हैं, आप ही की तरह अच्छे व्यक्ताओं ने वहाँ पर जाकर वो किताबें रिकॉर्ड करके रखी हुई है। तो दिन भर ट्रैवलिंग में अच्छी किताबें मैं पढ़ता हूँ। मैं सभी से कहता हूँ कि किताबों के साथ जुड़ना बहुत ज़रूरी है, ये हमारी बेस्ट फ्रेंड है। तो ये किताबें हैं जो मुझे प्रेरणा देती है, और यही मेरा सबसे बड़ा शौक है। और फिर कहीं ट्रैवलिंग या कहीं थोड़ा सा वक्त बच जाता है तो थोड़ी गिटार भी बजा लेता हूँ, और साथ में कुछ गाने बजाने, और इस तरह से संगीत का भी बड़ा शौक है। वैसे माँ काफ़ी कुछ सिखा के गई, नीता के जो सेक्रीफाइस थी उसने मुझे
बहुत सिखाया, लेकिन मेरे लिए मेरा रोल मॉडल मेरे हर्डल्स हैं, मेरे प्रॉब्लम्स हैं जो आए दिन रोज के नए हर्डल्स आते हैं, वही मुझे खरे अर्थ में बहुत कुछ सिखा के जाते हैं, उनसे मैं बहुत कुछ सीखता हूँ। उन दिनों जब हैंड कार्ड पे मैं सरस्वती बहन में कैंडल बेचता था तो आजू बाजू के स्ट्रीटों पर वो हैंड कार्ड भी फेंक देते हैं। महाबलेश्वर मार्केट का भौगोलिक संरचना इसी की ईच ईच की मारामारी, तो वो कहते तू यहाँ से हटेगा तो हमारा कोई दोस्त रिश्तेदार आके यहाँ पे सूज चप्पल किया किसी और चीज़ की फेरी लगा लेगा, तो वहाँ से हटाने के लिए वो मुझे बहुत परेशान करते और मेरी हैंड कार्ड भी फेंक देते। आप भी की तरह जो जागरण टूरिस्ट वहाँ घूमते होते वो सब चीज़ें इकट्ठा कर देते और मैं काम पर लग जाता। लेकिन जब पहला राष्ट्रपति पुरस्कार, पहला नेशनल अवार्ड आया बेस्ट क्लाइंट सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का, और दिल्ली से जब हम वापस लौटे मैंने उन हर स्ट्रीट होकर को ढूंढा जो मेरे लिए शायद रोल मॉडल थे, उनके घर गया, उनसे गले मिला, उनको मिठाइयाँ दी और मैंने उनको एक बात उनको ये जरूर कही कि आपने मेरी हैंड कार्ड फेंकी नहीं रही थी तो मैं राष्ट्रपति भवन तक पहुँच ही नहीं पाता। तो ये जो हर्डल्स हैं, जो ये आए प्रॉब्लम्स हैं, यही हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाते हैं। आज सुबह ब्रेकफास्ट टेबल पे मैं नीता से कह देता हूँ कि नीता आज के प्रॉब्लम की लिस्ट बता दो तो मैं अपने आप की मानसिकता को उस तरह से तैयार कर लूँ, वो कहती चुपचाप नाश्ता करो आज रविवार है, तो ऐसा लगता है कुछ करने के लिए नहीं है आज दिन में। तो ये हर्डल्स से, ये स्पीड ब्रेकर्स से, वो अगर यहाँ पे कॉलेज के लोग हैं जो फिल्म वाले लोग हैं तो फिल्म को ज़्यादा, तो ये जो किक मिलती है ना इसमें शायद सलमान खान को किक पिक्चर में नहीं मिली रहेगी। और विवेकानंद जी कितनी प्यारी बात कहते थे कि जिस राह पे हम चल रहे हैं और उसमें हर्डल्स नहीं है, स्पीड ब्रेकर्स नहीं है, तो समझो आपकी राह ही गलत है। और इसके लिए मैं इतना जरूर कहना चाहता हूँ मेरी तरफ से कि मुश्किलों से भाग जाना, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर लम्हा एक नया इम्तहान होता है। डर कर जीने वालों को कुछ नहीं मिलता जिंदगी में, जो लड़कर जीते हैं उनके कदमों में जहान होता है, उनके कदमों में जहान होता है। बहुत कुछ इस पर कह सकता हूँ लेकिन एक बात मैं जरूर कहना चाहता हूँ कि जमीन से जुड़ाव बहुत जरूरी है। हमने यहाँ कितने सारे स्पीकर को सुना, मेरे मेंटर किशोर भाई साहब, कितने ये सब जमीन से जुड़े हुए लोग हैं, डॉक्टर अनिल भाई साहब, हरी सर, तो ये जमीन से जुड़ाव मैं सबसे कहता हूँ कि ठीक है हमने शोहरतें पाई, हमने सफलता पाई, हम आगे बढ़ना भी शुरू किए, लेकिन जमीन से जुड़ाव बहुत जरूरी है। हम हर यूनिट पे सुबह 10 बजे प्रे के लिए इकट्ठा होते हैं और उसमें ईश्वर खुदा से यही दुआ करते हैं कि ठीक है जो सफलता हमें मिली लेकिन आप हमारे पैर जमीन से जोड़े रखें, क्योंकि ऐसा होता है कि थोड़ी सफलता मिली नहीं और हम लगे हवा में उड़ने, और जो ये हवा में उड़ने वाली मानसिकता है वो बहुत जल्दी हमें जमीन पे गिराती भी है। और उन सभी जो आज इस हवा में उड़ रहे हैं उनको इस मंच के माध्यम से ये मैं जरूर कह देना चाहता हूँ कि शोहरतें कहाँ हर बार बुलंदी पे रहती है, शोहरतें कहाँ हर बार बुलंदी पे रहती है, जितनी ऊंची इमारतें हो हर बार खतरे में रहती है। तो बस जमीन से जुड़ाव बहुत जरूरी है। और एक बात बता दूँ कि ये दिन है जब हम कहते थे कि कष्ट आपके हाथों के नीचे हजारों लाखों लोग काम करते रहेंगे, जिसको आप स्टाफ या जो भी नाम से संबोधित करो, लेकिन सनराइज कैंडल का हर एक टीम मेंबर हमारा परिवार का सदस्य है। वो दिन है जब हम कहते थे कस्टमर किंग है, लेकिन खरे अर्थ में किंग मेकर हमारे लिए जो काम करता है, हमारे लिए जो खून पसीना बहाता है, वो हमारे लिए किंग मेकर है। बस हमने उसको संभाल लिया, उसका शोषण न हो, उसको उसका पूरा हक मिल जाए, तो फिर कंपनी को दुनिया की पहले नंबर की कंपनी बनाने से दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। और काम कोई छोटा बड़ा नहीं है, बस उसको हम पूरी ईमानदारी लगन से करें और बस यही हमें सक्सेस के लिए आगे लेके जा सकती है। आज कितने मित्रों से मैं मिलता हूँ जो फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेनर्स हैं, 3-4 महीने 6 हुए नहीं कि हथियार डाल देते, हमसे नहीं हो पा रहा है, हमें सफलता नहीं मिल रही। रॉबर्ट क्योसाकी क्या प्यारी बात कहते हैं अपने रिच डैड पुअर डैड में कि असफलताएं जीतने वालों को प्रेरणा देती है और यही असफलताएं हारने वालों को बर्बाद कर देती है। असफलता की बुनियाद पर ही सफलता की इमारतें खड़ी की जा सकती है। तो अगर फेलियर आ रहे हैं तो उसको स्वीकार करें, उसको दिल से लगाएं, वो हमारी कमजोरियाँ ढूंढें और फिर आगे बढ़ें। और जो इन असफलताओं के चलते हताशा डिप्रेशन में है उनको मैं ये जरूर कह देना चाहता हूँ कि होके मायूस न कभी ढल जाना, होके मायूस न कभी ढल जाना, शाम के अंधेरे की तरह जीवन एक सुबह है, रोज उठते रहो भोर के सूरज की तरह। और यही
जो प्रश्न है आपका दीदी, इसमें बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन दो तीन लाइनें और मैं इसमें जोड़ना चाहता हूँ। दूसरी बात है कि दूसरों की कमजोरियाँ ढूंढने से ज़्यादा हम अपनी वीकनेस ढूंढने की पहले कोशिश करें, क्योंकि हमें ऐसी आदत पड़ गई सरकार की, समाज की, दूसरों की कमजोरियाँ ढूंढते ढूंढते जब जाने का वक्त आ जाता है ना, तो फिर इतना ही कहना पड़ता है कि मैं अपने अंतिम दिनों में बस यही सोचता रहा कि धूल तो चेहरे पे थी, मैं नहा के आईना पोंछता रहा कि पहले हम अपने चेहरे की धूल को साफ करें, और अंतिम बात हम अपने आप पे विश्वास करें। महाराष्ट्र साहित्य के बहुत बड़े विद्वान है वामनराव पै, वो कहते हैं कि तुझे जीवनाचा शिल्पकार, हम सब खुद हमारी जिंदगी के शिल्पकार हैं। मैं कितने मित्रों से हाथ मिलाता हूँ ना किशोर जी, तो उनकी हर उंगली में अंगूठी, मैंने कहा इतनी सारी अंगूठियाँ आपने क्यों पहनी हुई है, तो कहते हैं हमने भी बड़े पापड़ बेल लिए, बड़े मेहनत कर ली, बस इन ग्रहों के ऊपर में छोड़ा है, वही नैया पार लगाए। वापस मुझे बताते थे कि देखो ये लाल वाला पत्थर का टुकड़ा मंगल ग्रह का, ये सफेद वाला किसी और ग्रह का। अच्छा आपके भी हाथों में ऐसे अंगूठियाँ हो तो छुपाने की आवश्यकता नहीं है, मैं महावेश्वर से किसी की भावनाओं को ठेस पहुँचाने नहीं है, लेकिन अब बात प्रश्न ही दीदी ने ऐसा कर दिया तो ये जवाब देना भी जरूरी है। तो जो ये छोटे छोटे पत्थर के टुकड़े अपने अंगूठी में लगाए हुए हैं उनको मैं कहता हूँ यहाँ ये छोटे छोटे पत्थर के टुकड़े और वहाँ वो करोड़ों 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 किलोमीटर दूर के ग्रह तुम्हारा क्या अच्छा बुरा करेंगे, उनको और कोई काम धंधा नहीं है क्या, ये छोड़ छाड़ के तुम्हारी अच्छाई के लिए लग जाएंगे। जो भी अच्छा बुरा करना है तुमने खुद ने अपना करना है, ये धागा तालिक ग्रह तुम्हारा कुछ अच्छा बुरा नहीं कर सकते। और जो आज भी इस अंधविश्वास की दलदल में बैठे हैं, जो धागा तावीज ग्रहों के चक्कर में आज भी इस अंधविश्वास की दलदल में बैठे हैं, दीदी क्या आपने इतना प्यारा क्वेश्चन किया, मैं आज इस मन से उन तमाम लोगों को कह देना चाहता हूँ कि शब्दों के शमशेर चलाता हूँ मैं, पानी से तस्वीर बनाता हूँ मैं, कायर है वो जो किस्मत की बात करते हैं, अरे किस्मत की तो कोई तस्वीर बनाता हूँ मैं, हमारी जिंदगी की तस्वीर बनाने वाले। अभी जी एक लास्ट क्वेश्चन हम दोनों की तरफ से जी। तो इतना कुछ आपने ऑलरेडी अचीव किया है, मुझे मालूम है आपके आगे भी बहुत ड्रीम्स और एस्पिरेशंस होंगे, तो उनके बारे में बताइए। मुझे कलाम साहब की एक लो बहुत प्यारी बात, मैं रोज उसको रटता हूँ, वो तो वो कहते हैं कि सपने वो नहीं जो नींद में देखे जाए, लेकिन सपने जो नींद आने ही न दे, तो ऐसे बहुत सारे ड्रीम हैं। दीदी अभी 9,500 लोग मेरे साथ काम करते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जाने से पहले 50,000 मेरे ब्लाइंड मित्रों को मैं रोजगार देके जाऊं। हम हर धर्म में अप्रमाद, निर्वाण, मोक्ष, जन्नत, समाधि, दुनिया भर के शब्दों का उपयोग करते हैं, लेकिन मुझे लगता है जाने से पहले एटलीस्ट 3,000 लोगों को मैं काम दे पाया, मैं समझूंगा मुझे जीते जी मोक्ष नसीब हो गई। मैं किसी मंदिर में नहीं जाता, वहां जाकर भी क्या दिखने वाला है, इन तमाम जीते जागते ईश्वर रूपी मेरे ब्लाइंड मित्रों को छोड़कर किस मंदिर मस्जिद के दरवाजे खटखटाऊं। और दूसरा, हम 150 फुट ऊंची दुनिया की सबसे ऊंची मोमबत्ती बनाने के लिए हम अग्रसर हो चुके हैं, जो मेरा दूसरा ड्रीम है। और तीसरा, मैं 2 बार स्टोक टांगरी चढ़ा, मैं अफ्रीका का किलिमंजारो सबसे ऊंचा शिखर है वो मैं क्लाइंब कर चुका हूँ, महाराष्ट्र का कळसूबाई जो सबसे ऊंचा शिखर है 9 बार मैंने क्लाइंब किया है, माउंट एवरेस्ट का एडवांस कैंप और बेस कैंप मेरे 2 बार हो चुके हैं, मैं एरी जो पार्सली ब्लाइंड थे 2004 में उन्होंने माउंट एवरेस्ट सर किया, लेकिन मैं दुनिया का पहला टोटली ब्लाइंड बनना चाहता हूँ जो बस उस 8,848 मीटर की ज्यादा ऊंचाई पे पहुंच गया। और वहां पहुंचकर दीदी मैं माँ से जरूर कहूंगा, देख माँ यहाँ से मुझे दुनिया नहीं देख रही, लेकिन मैं दुनिया को नहीं देख पा रहा, लेकिन दुनिया मुझे देख रही है। डॉक्टर भवेश, मेरा नाम अजय प्रेजा, मैं आपसे पहला क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। जी, अगर आप अपनी जिंदगी के 10 साल पीछे चले जाइए, जी, तो क्या ऐसा करना चाहेंगे जो आप समझते हैं उससे ज्यादा इम्पैक्ट हो सकता है? अजय भाई, ये तो पहले मुमकिन नहीं है, लेकिन अगर मुमकिन होता भी तो मैं इसी 10 साल को जीना चाहता, क्योंकि मेरे जिंदगी के 10 साल कम होना मतलब नीता के साथ मेरे 10 साल कम होना, तो अभी भी 26 साल हो गए अजय जी, अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि अभी मैं और नीता हनीमून पीरियड में है, तो उसका प्यार 10 साल कम हो जाता। लेकिन एक बात मैं जरूर कहना चाहता हूँ कि हर एक लम्हा, हर एक मिनट
उतना ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज का दिन गया वो कभी वापस नहीं आता। तो हम जो भी करें बस पूरी ईमानदारी लगन के साथ करें। लेकिन एक और भी बात कहना चाहता हूँ अजय जी, कि कई बार ऐसा होता है कि जब खाली वक्त मिलता है लोगों को तो गिल्ट पालना के पीछे हमने ये जो हमने मिस्टेक्स की या हमने ये शरारतें की या ये गलतियाँ की तो शायद हम न करते तो अच्छा होता। लेकिन मुझे वक्त ही नहीं है पीछे मुड़कर देखने का, मैं सिर्फ आगे देखता हूँ और सिर्फ आगे देखकर आगे बढ़ता हूँ मैं। अजय जी बहुत धन्यवाद जी। सो डॉक्टर भवेश, आपको आपका जो 9400 फैमिली मेंबर्स बन गए हैं जी, अगर आप किसी वेंचर कैपिटलिस्ट या किसी फंडिंग ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ जाएं जी, तो वो 94,000 कैसे बने, उसमें आप अपने ट्रस्ट में पैसा कैसे लाना चाहते हैं? क्या है कि हमारे पास प्रोडक्ट है इसलिए फंड का कोई हमें प्रॉब्लम नहीं है। 40,000 करोड़ की मार्केट है सिर्फ कैंडल इंडस्ट्री, लेकिन उसके साथ साथ में जो कॉर्पोरेट गिफ्ट की मार्केट है वो 2,50,000 करोड़ की है और 200% से हर साल वो इंक्रीज हो रही है। तो हमें और कहीं से फंड की आवश्यकता नहीं है। हम फंड जमा करने से ज़्यादा हम मैन पावर जमा करने की और ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 करोड़ ब्लाइंड रजिस्टर्ड है पूरे भारत में, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा ये स्किल उनको सिखाने की और कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि 2020 के बाद तो ऐसा परिवर्तन आया इस इंडस्ट्री में कि चाइना से हमारे जो संबंध बिगड़े तो हमारे काफ़ी इम्पोर्टर ने वहाँ से जो 1,000 करोड़ की कैंडल्स आती थी उसका बहिष्कार किया। गवर्नमेंट ने उस पर 600-800% के ड्यूटीज़ बढ़ाए। तो हमारे जैसे जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर हैं उनके लिए तो ये वरदान रूप हो गई। और एक और बात बताता हूँ कि मैं जिनसे भी मिलता हूँ तो वो ये 1.5 साल का जो लॉकडाउन का पीरियड है उसके ऊपर बहुत रोना रोते हैं, लेकिन हमारी 9,500 ब्लाइंड टीम ने इसका इतना ज़बरदस्त उपयोग किया। हमारे पास जो 28 साल का डाटा था हमारे कस्टमर का, उनके एड्रेस, उनके फ़ोन नंबर, उनके मेल आईडी, उनके मोबाइल नंबर, हमने 50-50 नंबर हर एक ब्लाइंड मित्र को हम रोज देते थे और सिर्फ उनका एक ही काम था कि सबको फ़ोन करो, उनको खत लिखो, उनके साथ बात करो, उनको मेल भिजवाओ और उनकी तबीयत वगैरह, उनके परिवार की तबीयत पूछो। अच्छा, कुरियर बंद था, ट्रांसपोर्टेशन सब ठप पड़ा हुआ था, तो स्पीड पोस्ट को हमने हमारा पार्टनर बनाया और स्पीड पोस्ट के माध्यम से हमने उन तमाम मित्रों को गिफ्ट्स भेजे। काफ़ी कॉर्पोरेट्स जो हमारे साथ जुड़े थे, जो छूट गए थे, उनको हमने सैंपल्स भेजे और इसका नतीजा ये हुआ इस नेटवर्किंग का कि अब 2026-27 तक हमारी 9,500 टीम अगर 3 शिफ्ट में भी काम करती है तो काम पूरा नहीं कर पाएगी, इतना काम हमारे पास आ गया। भावेश जी, मैं संजय सकरा दिल्ली से हूँ जी। संजय जी, और मैं क्वेश्चन तो नहीं पूछना चाहूँगा लेकिन ये बताना चाहूँगा कि हम सारे मिलकर आपको धन्यवाद जरूर करना चाहेंगे। आज एक चमत्कार हुआ है यहाँ पे कि एक दृष्टिहीन व्यक्ति ने इतनी सरलता से यहाँ पे इतने लोग जो आंखें खोल के बैठे उनकी आंखें खोल दी। इससे क्या सम्मान देता हूँ, लेकिन सरल सरल भाषा में आपने लाइफ को इतना ईजी बनाया कि हम लोग सब बहुत ही ज़्यादा गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं आप जैसे लोग हमारे देश में, जो देश का नाम रोशन है। थैंक यू सो मच संजय जी। एक बात, मैं पहले तो आपको हृदय की गहराइयों से सर आपकी इस अभिनंदन और आपकी भावनाओं के लिए मैं बहुत धन्यवाद करता हूँ। लेकिन पीछे के सेशन में रामायण और महाभारत की बहुत बातें चली तो मुझे भी याद आ गया कि जहाँ पे एक दृष्टिहीन होता है वहाँ पे एक संजय जी जरूर होते हैं। हेलो भविष्य जी, डॉक्टर भविष्य जी, मेरा नाम मानु कुमार है, मैं बेंगलोर से हूँ। मेरा एक क्वेश्चन है, जितना भी मैंने आपका ये सुना लगता है कि आप बहुत ही ज़्यादा एविड रीडर हैं। मैं भी ये बहुत बोलती रहती हूँ सबको कि पढ़ना चाहिए। आपका जैसे फ्री फ्लोइंग थॉट प्रोसेस है वो देख के मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो गई। तो कैसे वो रीडिंग, हम बोलते रहते हैं बट मेरे से ज़्यादा होता नहीं है रीड करने का, तो वो हैबिट कैसे कल्टीवेट करने का, उसके लिए कैसे ये कैसा ना कि टेक्नोलॉजी बहुत हेल्प करती है हमें रीड करने के लिए। तो अब इतनी सारी हम काम करते करते किचन में काम करते, इवन ब्रेकफास्ट बनाते समय भी एक एयरफोन या कहीं पे हम अपनी स्पीकर लगा के बहुत सारी किताबें, बहुत सारे ऐसे बुक्स हैं या अब तो जितने भी न्यूज़ हैं या हर चीज़ अब ऑडियो में अवेलेबल है हमें, तो
हम ट्रैवल करते समय हर वक्त में हम इसका बहुत अच्छी तरह से उपयोग कर सकते हैं। तो धीरे धीरे एक 10 मिनट 20 मिनट की आदत डालते डालते फिर ये एक व्यसन वाली बात है, इसकी एक ऐसा नशा हो जाता है कि अगर आज किताब आपने एक पूरी नहीं की तो ऐसा लगता है कि नहीं हमने कुछ, आज खाना भी हमें अच्छा नहीं लगता। तो ये किताबें हैं वो सबसे प्यारे दोस्त के रूप में हो जाती हैं, तो धीरे धीरे आदत बिल्कुल होती है। तो बस कहीं से मैंने, मुझे लगता है कि डायरेक्ट छलांग लगाने के मैं एक दिन में पूरी किताब पढ़ लूँगा या पढ़ूंगी, या उससे हमने एक दो दो चार चार दस दस पेज से हम शुरुआत करें, हम स्टेप स्टेप करके आगे बढ़ें तो जरूर ये मुमकिन हो सकता है और बिल्कुल हो सकता है। ये तो खजाना है बस ये किताबें। और कुछ मैं सबसे कहना चाहता हूँ कि एक किशोर जी, अनिल जी, हरी सर जैसे दोस्त हैं, वैसे प्यारे दोस्त हमारे सराउंडिंग में बिल्कुल होने चाहिए एक किताबों के साथ, और दूसरे चार पांच दोस्त हमारे ज़िंदगी में बहुत होने चाहिए, क्योंकि जिनको हम अपने दिल की पूरी बातें कह सकें ये दोस्तों का हमारे साथ होना बहुत ज़रूरी है, ये किताबों का हमारे साथ बहुत होना ज़रूरी है। और किताबों की बात दीदी आपने याद दिलाई तो मुझे ये दो लाइनें बिल्कुल याद आ रही है जो मैं CEO क्लब के लिए कहना चाहता हूँ कि जब सभी सहनसा अपनी अपनी कब्रों में भूत बनकर बैठे होंगे, अनिल जी कि जब सभी सहनसा अपनी अपनी कब्रों में भूत बनकर बैठे होंगे, हम समुद्र सिंधु के पानी में बूंद बनकर बैठे होंगे। सदियां बीते जब सुल्तानों के नामों निशान नहीं होंगे, तब भी CEO क्लब आप घर घर बंद किताबों में अक्सर बनकर बैठे होंगे। I would now like to invite the member of Delhi chapter, Kherul Nisa. She's coming all the way from Kashmir to come and felicitate you. Please come. Welcome. कश्मीर से जो गेस्ट आ रहे हैं उनको मैं बता देना चाहता हूँ कि हमारे साथ 22 लद्दाख और ले से बच्चे काम करते हैं और हमारे पहले लाभार्थी हुए जिन्होंने फ्लाइट में आना जाना शुरू किया। मुझे बहुत अच्छा लगता है, वो स्कूल भी नहीं पढ़ पाए क्योंकि वो अपने ले एयरपोर्ट से घर पे जाने के लिए उनको 24 घंटे लग जाते हैं बार बार गाड़ियाँ बदल के, लेकिन वो ये स्किल सीख गए और आज वे लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं और कश्मीर में, लेह में, लद्दाख में अपने गाँव में हजारों लाख रुपया वे भेज रहे हैं। मुझे बहुत खुशी की बात है। थैंक यू। इन परेशानियों के ऊपर है, हर्डल्स हमारे जिंदगी में हर दिन हर क्षण लगने वाले हैं। मेरे इस 28 सालों का अनुभव कहता है कि इन हर्डल्स से हमारे जीवन में सिर्फ दो बातें हो सकती है, या तो हम बिखर जाते हैं या फिर निखर जाते हैं। तो बिखरने का इतिहास रटने से ज्यादा हम निखरने का इतिहास रचने की ओर आगे क्यों नहीं बढ़ सकते। और इस हर्डल्स पे अंत में इतना जरूर कहना चाहूंगा कि कौन कहता है संग दिल को अस्क नहीं होते, हमने तो चट्टानों से भी झरनों को निकलते देखा है। और कौन कहता है तकलीफों में खुशियां नहीं मिलती, हमने कांटों पे गुलाबों को महकते देखा है। कौन कहता है जिंदगी में आगे बढ़ने को, अरे कौन कहता है जिंदगी में आगे बढ़ने को कांधा किसी का चाहिए ही चाहिए, हमने तो अक्सर कांधों पे सिर्फ जनाजों को निकलते देखा है। और कौन कहता है मिट्टी ही जीवन का अंत है, हमने तो कई मजारों पे अनगिनत फूलों को खिलते देखा है। और कोरोना शायद फोर्थ वेव भी आ जाए, फिफ्थ वेव भी आ जाए, मेरी एक बात ध्यान रखे, हमारा परिवार हमारी ताकत है। चौथी वे हो, पांचवी वे हो, छठी हो, भगवान न करिए आए, खुदा न करिए आए, लेकिन फिर भी कभी ऐसा कोई और पेंडेमिक आए, घर में जो भी आपके साथ है ना, आपके माता पिता बीवी बहन भाई बच्चे, उनका हाथ हाथ में लेकर ये जरूर दोहरा देना कि सभी चांद सूरज सितारे मेरे साथ में रहे, जब तक हाथ तेरा मेरे हाथ में रहे। और साख से टूट जाए वो पत्ते नहीं है, हम कोरोना से कह दो कि औकात में।